Today we are going to learn EVS1 chapter number 18, changes in the family and neighborhood. So let us understand the lesson and read. First of all, you observe the picture, students. Year 1950, here is the couple. After 20 years, you can see this uncle is expired. Here is grandma. She became grandma, her son, her daughter-in-law and grandchildren. After that, you can see the condition of this son and daughter-in-law. They are here grown up in 1990. After 20 years, they became old and their daughter and children both are expired in this picture. Okay, students? And after this, you can see, students, today's condition, the same couple became an old age. They became grandparents and their son, daughter-in-law and their grandchildren. This is, gather the following information about your family from your parents and grandparents. Students, you can gather the information from your parents and grandparents. How many people were there in your family in each year shown above? And you can count the number of members in the family in each year. Did the number of people in your family changes every time? You can find out the changes in your family. Did they increase or decrease? How did the changes occur and why the changes occurred? What is the reason behind it? You can find it, students. Each family may have a different number of people. This number does not remain the same as time passes. It may increase or decrease. Marriage is one reason for such a loss or gain. You may have seen an aunt or cousin's wife joining your family after getting married, or another aunt or cousin getting married and joining another family. The number of people in a family also changes due to births and deaths. A family grows when new generation is born. When members of a family pass away due to reason like old age, illness or accidents, the number of its member is reduced. तो देखो बच्चों, इसके अंदर क्या बताया गया है कि हमारे फैमिली में चेंजेस होते रहते हैं. हमारे मेंबर्स कभी बढ़ते हैं, कभी घटते हैं. तो क्यों घटते हैं? कभी कभी शादियाँ होती हैं, आंट की शादी होती तो दूसरे घर पराई हो जाती है, दूसरे घर जाती है, या फिर अपने अंकल की शादी होती तो हमारे घर दूसरी लेडी हमारे घर ब्याह कर आती है, तो वो हमारे फैमिली मेम्बर्स इंक्रीज हो जाते हैं. हमारे घर से बेटी शादी कर जाती है तो हमारे घर के मेम्बर्स डिक्रीज हो जाते हैं. कभी कभी हमारे घर में कोई बच्चा पैदा होता है तो उस वजह से भी बच्चे हमारे घर के मेंबर्स बढ़ जाते हैं, या फिर किसी बीमारी की वजह से या बुढ़ापे की वजह से कोई बड़ा अगर हमारे घर का एक्सपायर हो जाता है, डेथ हो जाती है उसकी, तो इस तरह से वो हमारे घर का मेंबर्स भी कम हो जाता है. तो ये चक्र हर फैमिली के अंदर है बच्चों. समटाइम्स चिल्ड्रन इन अ फैमिली गो टू अदर प्लेसेस फॉर देयर एजुकेशन. ऑल्सो सम मेंबर्स टेक अप जॉब्स और ऑक्यूपेशन इन अदर प्लेसेस. Moving from one place to another in order to live there is called migration. Thus, due to migration, marriages, births and deaths, the number of people in a family goes on changing. देखो बच्चों, यहाँ पे क्या हुआ है, क्या कभी कभी हम पढ़ाई के लिए बाहर पढ़ने के लिए जाते हैं तो घर का एक फैमिली मेम्बर कम हो जाता है. कभी कभी कुछ लोगों को बाहर जॉब लग जाती है, वो हमेशा के लिए वहाँ रहने के लिए चले जाते हैं. तो इससे एक जगह से दूसरी जगह पर जाना और वहाँ रहना, उसे हम माइग्रेशन कहते हैं. माइग्रेशन को हिंदी में स्थलांतर कहते हैं, मराठी में स्थलांतर कहते हैं. तो वाई द पीपल आर माइग्रेटिंग? ड्यू टू जॉब, ड्यू टू ऑक्यूपेशन. दस ड्यू टू माइग्रेशन मैरिज बर्थ एंड डेथ. कभी शादी होती है तो लड़की दूसरे घर में जाती है, किसी का जन्म होता है तो बच्चा बढ़ जाता है, किसी की मृत्यु होती है तो फैमिली मेंबर घर जाते हैं. इस तरह से हमारे फैमिली में क्या होते हैं, फैमिली गोज ऑन चेंजिंग डे टू डे. स्टूडेंट्स, इट इज़ नॉट ओनली इन आवर फैमिली दैट वी सी दिस चेंजेस, दे अकर इन द एंटायर सोसाइटी. नॉट ओनली इन आवर फैमिली स्टूडेंट्स, दीज आर द चेंजेस अकर एंटायर सोसाइटी, नॉट इन आवर सोसाइटी, इन द होल वर्ल्ड द सेम सिचुएशन इज गोइंग ऑन. स्टूडेंट्स, डू यू नो, दिस इज द इंफॉर्मेशन, birds also migrate. Not only the human beings, birds also migrate. Many birds migrate in search of food and shelter. Have you seen flock of swans flying in a V formation in the sky? You can see they are flying in the V shape, students.
Have you heard about the beautiful flamingos? Every year they migrate from one place to another at fixed time. Some birds fly far away while others do not go very far. We can see flamingos at several places in Maharashtra between October and March. Birds fly in a flock even though they stay together in a flock. They do not have families or neighbors like human beings. They also fly together. They are living together. But some can go far away and some cannot. So that they are also decreasing and increasing, but they do not have families and neighbors like human beings. Okay student, these are the flamingo birds and they are flying in a V shape. Okay, they are also migrating in a search of food. Okay students, can you tell? Look at the pictures of stamps given alongside. These are the stamps students. These are also changes. Which changes are depicted on the stamps? When a number of family goes far away, for some reason he stays in touch with the family through letters, telephone calls and now the internet. These modern means of communication have brought the world closer together. तो देखो बच्चों, अभी ये जो स्टैम्प्स है तो पहले पुराने ज़माने के ये स्टैम्प्स है 1947 से, तो अब तक के जो टुडे आज तक के ये जो स्टैम्प्स है जो बाहर रहने के लिए जाते हैं, तो उन्हें अगर कोई हमें ऑफिशियल लेटर भेजना है तो उस पर हमें स्टैम्प्स लगाना पड़ता है, तभी वो पोस्ट ऑफिस से दूसरी जगह पर जाता है. तर अब आज के आधुनिक ज़माने में हम पुराने ज़माने में लेटर्स को इस्तेमाल करते थे, फिर टेलीफोन. अब हम इंटरनेट के ज़रिए हम कम्युनिकेशन कर सकते हैं, एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं, वार्तालाप कर सकते हैं. इस तरह से पूरा देश, पूरी दुनिया, हम एक क्लोज हो गए एक दूसरे से कि हम विद इन सेकंड हम विदेश में किसी से बात कर सकते हैं. ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पर भी हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं. स्टूडेंट्स, नेक्स्ट पैराग्राफ इज, फ्रॉम एंशियंट टाइम्स टू द प्रेजेंट द नेचर ऑफ अ फैमिली हैज अंडरगॉन मेनी चेंजेस. When man took up agriculture for his livelihood, he settled down in one place. A lot of people are required to do the work needed in agriculture. Therefore, many relations stayed together and formed a big family. देखो बच्चों, पुराने ज़माने में कोई काम नहीं था तो इसलिए लोग एग्रीकल्चर मतलब खेती करते थे, उन्हें ज़िंदगी जीने के लिए खेती करते थे. और इसी तरह से बहुत सारे लोग मिल करके एक जगह हो के इकट्ठा होकर के खेती करते थे. इसी तरह से वहाँ पर बिग फैमिलीज तैयार हो गई. एज फैमिली ग्रो, मतलब बिग फैमिली जैसे बढ़ी, जैसे कि फैमिलियाँ बढ़ने लगी तो क्या हुआ देखो आगे. As the family grew, it became impossible to feed everyone through farming alone. और जैसे जैसे परिवार बढ़ने लगा, families बढ़ने लगी, तो ये possible नहीं था कि सिर्फ खेती करके उस पर गुजारा हो. Trade and other new occupations developed. और उसी दौरान trade, business और other occupations, मतलब other business भी develop हुए, ना कि खेती, जैसे कि carpenter है, goldsmith है, blacksmith है, बहुत सारे जो काम करते हैं. तो वो सब लोग भी, जैसे कि कुछ लोहार है, सोनार है, लोहे से काम करने वाला, सोनार सोने का काम करने वाला, बुनाई करने वाला, मैसन से जो घर का काम करते, अलग अलग जो कारपेंटर से जो लकड़ियों से फर्नीचर बनाते, इस तरह के लोग अलग अलग बिजनेस करने लगे. ट्रेड एंड अदर न्यू ऑक्यूपेशन इसे कहते हैं. सिटीज़ बिगैन टू ग्रो, पीपल बिगैन टू माइग्रेट टू प्लेसेस वेयर दे कुड फाइंड वर्क. और इसी तरह से कि सिटीज़ बढ़ने लगे, गांव के शहर बनने लगा और लोग एक गांव से दूसरे गांव में काम ढूंढने के लिए जाने लगे. बिग फैमिलीज वर स्कैटर इनटू मेनी स्मॉल फैमिलीज. अब देखो, इतना बड़ा सारा परिवार है, अगर इस परिवार में से एक अंकल और आंट अगर सपोज यहाँ रहते हैं और वो दूसरे शहर काम करने के लिए गए, तो वो काका अंकल और आंट की जो भी फैमिली होंगी वो छोटी फैमिली कहलाएंगी. इसी तरह से यहाँ से और दूसरे अंकल भी दूसरी तरफ चले गए, तो इसी तरह से फैमिली मेंबर्स स्कैटर मतलब बिखरते गए और छोटी छोटी फैमिलियाज बनते गई. इन रिसेंट ईयर द नंबर ऑफ पीपल गोइंग टू अदर स्टेट्स एंड कंट्रीज फॉर वर्क एंड एजुकेशन हैज़ इंक्रीज ग्रेटली. आप देखो, अभी आज का जो आधुनिक दौर है इसमें हम क्या देखते हैं कि बहुत से लोग विदेश में जाते हैं, कुछ लोग पढ़ाई के लिए जाते हैं और इसी तरह से माइग्रेशन हो रहा है. मेनी फैमिलीज हैव वन ऑफ द members living abroad in or in another city in our town country. Therefore, the family system is also changing. और इसी तरह से हम देखेंगे, अगर
हमने ऑब्जर्व किया था हर फैमिली का कोई ना कोई मेंबर कोई अबरार में है, कोई बड़ी सिटी में काम करने के लिए गया है या जॉब को है, या फिर वो बिजनेस करके वहाँ पर सेटल हो गया है बच्चों। एज जस्ट एज देयर आर चेंजेस इन अ फैमिली, देयर आर चेंजेस इन देयर नेबरहुड टू। और ये सिर्फ हमारे फैमिली में ही चेंजेस नहीं बल्कि हर परिवार, हर हमारे जो अड़ोस पड़ोस में हर परिवार की यही कहानी है। अब आगे पढ़ते हैं बच्चों, नेक्स्ट पैराग्राफ। स्टूडेंट्स ट्राई दिस, कलेक्ट द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन अबाउट एनी थ्री फैमिलीज लिविंग नियर यू। यू कैन कलेक्ट द इन्फॉर्मेशन दोज आर नेबर्स फ्रॉम योर फैमिली, दोज आर लिविंग नियर यू। यू कैन कलेक्ट द फैमिली इन्फॉर्मेशन विच इज देयर होम टाउन नेटिव प्लेस, व्हेन एंड व्हाई डिड द फैमिली मूव फ्रॉम देयर होम टाउन टू दिस प्लेस, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड द माइग्रेशन ऑफ द फैमिली। यू कैन फाइंड आउट द रीजन विच इज देयर होम टाउन नेटिव प्लेस, यू कैन फाइंड आउट द नेटिव प्लेस ऑफ द फैमिली मेम्बर्स और नेबर्स दोज आर लिविंग नियर बाई यू। What changes did they see here? What are the changes what they observed after migrating? People migrate for job, occupations or education. As we migrate, we see the diversity in our country. We are introduced to different festivals, food and customs and traditions. At the same time, we also realize that as human beings, we are all alike. Students, you can observe. Peoples are migrating. Migration means going from one place to another place for their jobs and occupation or education. Students, as we migrate, we see the diversity in our country. We can see the diversity in our country. There are different states and different traditions and cultures. You can see the culture of Maharashtra, culture of Punjab, culture of Tamil Nadu, culture of Jammu and Kashmir. It is so different. We are introduced to different festivals, food and customs and traditions. We are introduced different festivals means our festival, Maharashtrian festivals and other festivals means Punjabi's festival, Tamil Nadu's, Kerala's. Culture is completely different. Custom and traditions means chali riti. ये सब कुछ अलग है बच्चों। At the same time we also realize that as human beings we are all alike। और इसी वक्त हम ये जानते हैं कि हम सब लोग ह्यूमन बींग्स हैं, हम सब एक है, एक जैसे हैं। हमारे कस्टम ट्रेडिशंस, हमारे चाली रीति रीति रिवाज जो भी है भले ही अलग अलग है, लेकिन हम सब ह्यूमन बींग्स कैसे हैं, एक जैसे हैं। डू यू नो, देखते हैं इसमें क्या है बच्चों। सम पीपल नीड टू माइग्रेट फ्रिक्वेंटली फॉर वर्क, शुगर केन हार्वेस्टर्स और कंस्ट्रक्शन वर्कर्स एंड अदर लाइक देम कीप मूविंग टू प्लेसेस वेयर दे कैन फाइंड वर्क वेर एवर एंड वेन एवर दे माइग्रेट, देयर चिल्ड्रन आर गिवन एडमिशन इन द लोकल स्कूल्स। देखो बच्चों, यहाँ पर भी हम देखते हैं कि जो अक्सर शुगर केन फैक्ट्रीज होती है वहाँ पर जो वर्कर्स होते हैं वो भी माइग्रेशन करते हैं। जब भी शुगर केन का सीजन होता है उस वक्त वो आ जाते हैं, पर गन्नों की कटाई होने के बाद वो दूसरी तरफ चले जाते हैं। हार्वेस्ट सीजन जैसे पूरा होता है दूसरी तरफ चले जाते हैं। तो इसी तरह वो उनके बच्चे भी वो स्कूल में कभी जहाँ पर जाते हैं उस तरह के वो लोकल स्कूल में बच्चों के एडमिशन करते हैं। फिर वहाँ से जैसे मराठी में कहते हैं इन बच्चों के लिए गवर्नमेंट ने साखर शाला कहते हैं मराठी में से, कि साखर शाला का इंतज़ाम किया है ये जो बच्चे जो गन्ने की कटाई करते हैं उस वर्कर्स के लिए, या फिर जो कंस्ट्रक्शन लेबर्स है उस लेबर्स के लिए भी सरकार ने जो लोकल स्कूल्स तैयार किए हैं तो उसमें वो उनके एडमिशन करवाते हैं बच्चों। ओके, कैन यू टेल, यू हैव टू ऑब्जर्व द पिक्चर स्टूडेंट्स। यू कैन ऑब्जर्व दीज आर द वुमन्स, दे आर एक्सचेंजिंग द थिंग्स। दीज ऑल्सो यू कैन सी हियर इज द policemen, our neighbors watch out for us. What do you see in these pictures? What kind of things do you exchange with your neighbors? Apart from our family, we also have daily contact with our neighbors. हमारे फैमिली से भी ज़्यादा हमारा कॉन्टैक्ट कभी कभी हमारे नेबर्स जो होते हैं, जो पड़ोसी होते हैं उनसे होता है। We live in the same locality. We need each other's help to solve problem of garbage, सिक्योरिटी, वाटर एंड इलेक्ट्रिसिटी। देखो हम सब मिल करके हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं गार्बेज कचरे का, हमारी सुरक्षता का। जैसे हम सोसाइटी में रहते हैं तो वॉचमैन होता है वहाँ पे,
वाटर सप्लाई का, इलेक्ट्रिसिटी का, हर तरीके का हम प्रॉब्लम मिल करके साथ सॉल्व करते हैं। इन टाइम्स ऑफ नीड इट इज़ आर नेबर्स हु हेल्प अस टिल आर रिलेटिव्स कैन रीच अस। और कभी कभी तो हम आपत्ति के समय भी हमारे जो नेबर्स होते हैं पड़ोसी, वो हमारे रिश्तेदार पहुँच कर आने से पहले वो हमारे पड़ोसी हमारी मदद कर देते हैं। ड्यू टू द हेल्प वी गिव ईच अदर आर रिलेशंस विथ आर नेबर्स बिकम फ्रेंडली फ्रेंडली एंड हारमोनियस रिलेशन मेक आर जॉयफुल कम्युनिटी लाइफ। और इसी वजह से हमारे जो फ्रेंडली रिलेशन होते हैं तो इसी से हमारी जो शांति, हारमोनियस मतलब प्यारी और शांति भरी हमारी जो लाइफ हो जाती है, कि ये फ्रेंडली रिलेशन के वजह से ही हमारी जो कम्युनिटी के साथ जो रिलेशन हमारे फ्रेंडली होते हैं, इसी तरह से हम हारमोनियस लाइफ जी पाते हैं बच्चों, जॉयफुल लाइफ जी पाते हैं। What we have learned students from this lesson, the number of people in a family does not remain the same, they are changing time to time. The number of people in a family may change due to marriage, birth, death and migration. As we migrate, we see the diversity in our country, we get to see the variety in festivals, food items, customs and tradition. Just I explain you students, just as our family changes, so do the other families in our neighborhood. Because of the help we offer each other, our relations with our neighbors become friendly. Friendly and harmonious relations make for joyful community life. This is very important lesson, interesting lesson students. Study hard. Okay, bye bye.